नमाज ना छोड़ना नौजवानों। नमाज इंसान के अंदर हया पैदा करती है, और हया जिस कौमों में आ जाती है ना, उन कौमों को कोई तरक्की से नहीं रोक सकता। ठीक है, नंबर 1 हया वाली जिंदगी गुजारना है, और नमाज को कभी ना छोड़ना प्लीज। और दूसरा, अपने शॉर्टेस्ट वे टू बिकम सक्सेसफुल, सबसे छोटा शॉर्टकट है वो माँ बाप की खिदमत कभी ना छोड़ना। ये आप याद रखना, जिसने अपने माँ बाप की खिदमत करता रहा, यकीन करें वो दुनिया की कोई चीज